Good morning, students. As you know, in the last session, we discussed about the haloalkanes, that is definition, classification. Then afterwards, we discussed about that is nature of CH, that is chemical bond between the carbon and halogen. Then afterwards, that is of the preparations of the haloalkanes. Okay. So today in the session, we will generally discuss about the chemical preparations, chemical reactions. Chemical reactions, that is whatever the haloalkanes we prepared last time, that must be used for the preparation of the new product. Okay, so today's session will be about the chemical reactions, or we can consider it as the chemical properties. Fine. So this is what we generally have, the chemical reactions of haloalkane. So we will write down the formula as a, suppose Rx. Fine. So before going to chemical reaction, we will discuss something that is theoretically about the physical properties of the haloalkane. See, very firstly, in the physical property, we can define it like this. Suppose a very first one, we consider the CH bond. So as you know that CH bond, it is the polar one, that is del positive, del negative, because of the electronegativity difference. Okay, it is a somewhat polar. So we can consider it as like what? It is a polar covalent bond. Okay, it is a polar covalent bond. Okay, but as it is a polar covalent bond, it is expected that it must be soluble in water. But it is a wrong one. Okay. Because by the concept of like dissolve like water molecule, it is also polar, and the CH, that is haloalkanes, are also having a polar covalent bond, but they are not soluble in water. That is, whatever I have written the statement, it is incorrect. That is, it must be soluble in water. Water, it is a polar, this is also polar, so it is expected that CH bond must be, that is of haloalkane, must be soluble into the water, but it is not possible. That actually haloalkanes are not able to form the hydrogen bonding with the water, and that is why they are insoluble. So I will correct this one. These are insoluble in water, but soluble in organic solvents. Okay, so that is of organic solvents. This is one of the property for the haloalkane. Okay. The secondly, what we considered it as of, as compared to the alkanes. Okay. Haloalkane jo banate hai, toh hum log alkane se banate hai, toh we will generally compare with the alkanes. The secondly, what we are having, the second thing about this one, ki jab hum log alkane se comparison karte hai, okay, toh alkane se jab comparison karte hai, toh alkane, it is also a completely non-polar compound. We considered it as a covalent bond, it is a non-polar compound, and these haloalkanes, it is a polar compound. Okay? Then afterwards, if we consider, that is of boiling points. So these boiling points, whatever we considered it is of the haloalkanes, mostly if we take a haloalkane like this, that is, I am having, suppose RF hoga, RCl hoga, RI hoga, ya fir RBr hoga. So mostly ye, by the literature survey it has been observed ki mostly agar maine R is pe yahan pe agar maine CH3 consider kar liya, methyl group consider kar liya, to in sabhi ke boiling points jo hote hai wo mostly same hote hai. Lekin agar main iske melting points consider karta hu, theek hai, so they are mostly same for same alkyl group. इस तरह से सपोज मैंने लिख लिया, लेकिन भाई अगर मैं मेल्टिंग पॉइंट्स कंसीडर करता हूं, तो मेल्टिंग पॉइंट्स जो होते हैं वो मेल्टिंग पॉइंट्स एज पर द मॉलिक्यूलर मास जब बढ़ते जाता है, तो एज पर द मॉलिक्यूलर मास जब बढ़ेगा तो नेचुरली वहां पे मेल्टिंग पॉइंट्स भी क्या होते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं. तो वी कैन हैव द मेल्टिंग पॉइंट्स इट इज इन लाइक दिस, कि सबसे पहले जो आएगा वो Ri का जो भी रहेगा, दैट इज, इट इज हैविंग अ ग्रेटर मेल्टिंग पॉइंट compared to, then afterwards it is of RBr, then afterwards RCl, and afterwards RF. ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग बता सकते हैं, that is molecular mass increases, so melting point also get increases. ठीक है,
तीसरी प्रॉपर्टी यही मेल्टिंग पॉइंट के लिए बता सकते हैं हम लोग, दैट इज ऑफ कि अगर समझो आपके पास में अलग अलग एल्किल हैलाइड्स है, तो अलग अलग एल्किल हैलाइड्स में होता यह है कि जनरली स्ट्रेट चेन जो होते हैं, स्ट्रेट चेन हेलो एल्केन्स जो होते हैं, ओके, सो द स्ट्रेट चेन हेलो एल्केन्स दे आर हैविंग अ हायर मेल्टिंग पॉइंट्स, हायर मेल्टिंग पॉइंट देन द ब्रांच चेन ऑफ द सेम मॉलिक्यूलर वेट। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमने इस तरह से ले लिया, सपोज आई एम हैविंग CH3, CH2, CH2, Cl, ये बन गया स्ट्रेट चेन वाला, ठीक है, और उसमें मैंने लिख लिया CH3, CH, CH3, CH2, Cl, काम करते इसे और बढ़ाते थे, मतलब ब्यूटिल ग्रुप आ जाएगा, ठीक है, तो ये भी ब्यूटिल ग्रुप है, ये भी ब्यूटिल ग्रुप है, तो नेचुरली इन दोनों में जनरली मेल्टिंग पॉइंट जो होगा, ठीक है, या फिर बॉइलिंग पॉइंट इफ इट इज लिक्विड और इट इज अ सॉलिड, तो वहां पे अगर हम लोग मेल्टिंग या बॉइलिंग पॉइंट कंसीडर करते हैं तो जनरली होता यह है कि जो स्ट्रेट चेन होता है उसका जो पर्टिकुलर बॉइलिंग पॉइंट होता है वो ज्यादा होता है कंपेयर टू द ब्रांच चेन, ठीक है, तो ये एक और प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी आती है। आफ्टरवर्ड्स व्हाट वी आर हैविंग दैट इज द प्रॉपर्टी, ही कहेंगे फिजिकल प्रॉपर्टी तो नहीं कहेंगे, लेकिन एक एज अ जनरल प्रॉपर्टी हम लोग बता सकते हैं कि जनरली दीज हैलो अल्केन्स, दीज हेलो अल्केन्स, अब हम लोग अगर केमिकल रिएक्शंस में जाते हैं तो दीज हेलो अल्केन्स मोस्टली दे आर गिविंग अ टाइप ऑफ रिएक्शंस, तो ये जनरली टाइप ऑफ रिएक्शंस कौन से देते हैं, तो टाइप ऑफ रिएक्शंस में मोस्टली ये ऑब्जर्व हुआ है कि दीज यूज टू टाइप्स ऑफ रिएक्शंस मोस्टली, ठीक है, सो एक जो होती है दैट इज कंसिडर्ड एज अ सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है, और दूसरी जो रिएक्शन बताई गई है दैट इज कंसिडर्ड एज अ इल्यूमिनेशन रिएक्शन, ठीक है, तो RX यानी कि अल्किल हैलाइड्स इन जनरली इन द केमिकल रिएक्शंस गिव्स टू टाइप्स ऑफ रिएक्शंस, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, इल्यूमिनेशन रिएक्शन। अब इसका रीजन क्या होता है, तो इसका रीजन भी हम लोग एक शॉर्ट में देख लेते हैं, देखो कैसे, कि अगर समझो मैंने RX ये बॉन्ड अगर मैं ब्रेक करता हूं, ठीक है, तो ये बॉन्ड ब्रेक करने के बाद ऑलरेडी इट इज अ पोलर, सो इट इज ऑफ डेल पॉजिटिव डेल नेगेटिव, सो नेचुरली यहां पे आर पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है, और एक्स नेगेटिव बन जाएगा, तो कोई भी पर्टिकुलरली न्यूक्लियोफाइल जो होता है वो न्यूक्लियोफाइल आसानी से इसे क्या करेगा, सब्स्टिट्यूट करेगा ताकि वो यहां पे एक नया बॉन्ड बना सके, मैं यहां पे ऐसे लिख लेता हूं, दैट इज ऑफ न्यूक्लियोफाइल प्लस इट इज ऑफ एक्स नेगेटिव, देखो न्यूक्लियोफाइल ने क्या कर दिया, एक्स नेगेटिव को क्या कर दिया, that has been replaced or substituted, so this is a one kind of a substitution reaction. दूसरा हम लोग बता सकते हैं कि वो elimination कैसे बताएगा, तो elimination में क्या होगा, CH3, CH2, CH और X या फिर BR, ठीक है, इस तरह example दिया, BR अगर मैं लेता हूं तो यहां पर हम लोग एक प्रोसेस कर सकते हैं, इसे कहा जाता है dehydrohalogenation, ठीक है, तो dehydro हैलोजिनेशन, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें से हमें क्या रिमूव करना होगा, देखो डीहाइड्रोहैलोजिनेशन, डी का मतलब होता है रिमूवल ऑफ, हाइड्रो हाइड्रा नहीं है, हाइड्रा का मतलब वाटर होता है, हाइड्रो का मतलब हाइड्रोजन हम लोग कंसिडर करेंगे, तो यहां से हम लोग हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन और हैलोजन मतलब एक्स, मतलब जो भी दिया होगा दैट इज सपोज दिया, तो इन दोनों को हमें इलिमिनेट करना होगा, तो मैंने अगर समझो यहां से बी आर और यहां से अगर एच निकाल दिया तो ये रिएक्शन में प्रोडक्ट इस तरह से बनेगा, दैट इज ऑफ सी एस थ्री सी एच डबल बॉन्ड सी एस टू, तो देखो इलिमिनेशन रिएक्शन इसे कहा जाता है, इलिमिनेशन में क्या होता है, इलिमिनेशन में सैचुरेटेड कंपाउंड अनसैचुरेटेड में कन्वर्ट होता है, जैसे हमने एडिशन देखा था अल्किन में, हमने HBr की एडिशन की थी, तो वहां पे बताया था हमने कि अल्किन में डबल बॉन्ड इज कन्वर्टेड इनटू द सिंगल, मतलब अनसैचुरेटेड कंपाउंड सैचुरेटेड में कन्वर्ट होता है, वो एडिशन रिएक्शन होती है, यहाँ पे उल्टा हो रहा है, यहाँ पे सैचुरेटेड कंपाउंड में कन्वर्ट हो रहा है अनसैचुरेटेड में, सो द प्रोसेस इज कॉल्ड एज इलिमिनेशन, और ये हम लोग हेलो अल्केन से कर रहे हैं, सो दैट इज अगेन वन टाइप ऑफ रिएक्शन इज गिवन बाय दिस particularly halogens, ठीक है, one by one we will go with the reactions, fine, so in the chemical reaction basically we will go with the
substitution reaction, the very first one what we are having, it is of substitution reaction. Okay, ये substitution reaction जो है वो कौन सी वाली है, क्योंकि हमारे पास में दो substitution होते हैं, एक होता है electrophilic substitution, दूसरा होता है nucleophilic substitution. अगर हम लोग हेलो अल्केन के बारे में अगर कंसीडर करते हैं, तो हेलो अल्केन में जैसे मैंने अभी बताया, तो RX में ये डेल पॉजिटिव डेल नेगेटिव पोलर बॉन्ड रहेगा. यहाँ पर अगर कोई न्यूक्लियोफाइल हम लोग इसे प्रोवाइड करते हैं, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल, तो ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल किसे रिप्लेस करेगा, X को रिप्लेस करेगा. सो इट इज कन्वर्टेड इनटू व्हाट, R दैट इज ऑफ न्यू प्रोडक्ट दैट इज न्यूक्लियोफाइल प्लस X विद द नेगेटिव चार्ज. ठीक है, सो यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, मोस्टली होगा ही नहीं. यहाँ पे मोस्टली ये कौन सा वाला देता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है. ठीक है, तो इसे ही हम और हेडिंग को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हैं. सो वी जनरली हैविंग व्हाट टाइप ऑफ रिएक्शन, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जिसे जनरली रिप्रेजेंट किया जाता है इस तरह से. What exactly it is considered as a SN reaction. SN का मतलब होता है nucleophilic substitution reaction. ठीक है, तो one by one what type of, what are the reactions that has been given by the Hello Alkane, हम लोग अभी discuss करते हैं. ठीक है, तो आप भी एक एक reaction को note करते जाओ, जैसे जैसे मैं लिखते जाता हूँ आप note करते जाओ. ठीक है, so very first it is a conversion of, Hello Alkane का conversion करना है हमें new product में, तो that is the reaction with, देखो very first one it is रिएक्शन विद एक्वियस NaOH और एक्वियस KOH और मॉइस्ट Ag2O. ठीक है, देखो सबसे पहले हम लोग रिएक्शन किसके साथ करेंगे, स्ट्रॉन्ग बेस के साथ में करेंगे, क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस में कौन मिलेगा हमें, देखो OH निगेटिव मिल जाएगा, तो ये OH निगेटिव किसको रिप्लेस करेगा, हेलो अल्केन में निगेटिव पार्ट को, हेलो अल्केन में निगेटिव पार्ट को होता है X होता है, तो X को अगर उसने रिप्लेस कर दिया तो दैट कन्वर्टेड इनटू ROH. ठीक है, तो ये प्रोसेस जो है, ये प्रोसेस को एक नाम दिया गया है, इट इज कंसिडर्ड एज अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस. इसे क्या कहा जाता है, अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस ऑफ अल्किल हैलाइड. ठीक है, सो द प्रोसेस इज कॉल्ड एज अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस. और अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस कैसे किया जाता है, बाय यूजिंग द रिएजेंट दैट इज ऑफ एक्वियस मीडिया में लेना है, किसे, स्ट्रॉन्ग बेस को, एक्वियस NaOH, एक्वियस KOH और मॉइस्ट Ag2O. ठीक है, तो हम लोग रिएक्शन लिख के देखते हैं. फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास CH3Br है, ठीक है, तो CH3Br को मैं अगर NaOH के साथ ट्रीट करता हूं एक्वियस मीडिया में, तो इसका हाइड्रोलिसिस होगा. ठीक है, तो ये जनरली बॉइलिंग प्रोसेस होती है, बॉइल अगर करते हैं थोड़ा हीट अगर प्रोवाइड करते हैं तो प्रोसेस हो जाती है, दैट इज CH3. तो इसमें क्या होगा, देखो ये यहां पर मैं पहली बार मैं चार्जेस लगा के दिखा रहा हूं, जैसे ये डेल पॉजिटिव है, ये डेल निगेटिव, यहाँ पे क्या होगा, डेल पॉजिटिव डेल निगेटिव, कौन किसे रिप्लेस करेगा, OH निगेटिव विल रिप्लेस एज दी Br निगेटिव, ये इसे सब्सटीट्यूट करेगा और फाइनली आपको प्रोडक्ट क्या मिलेगा, CH3OH और ये मिलेगा यहाँ पे NaBr. ठीक है, तो देखो क्या बन गया, यहाँ पे अल्कोहल बन गया, जिसे हम लोग क्या कह सकते हैं, मिथेनॉल कह सकते हैं, है ना, या फिर मिथिल अल्कोहल भी कह सकते हैं. ये कौन है, ये है मिथिल ब्रोमाइड. ठीक है, तो ये मिथिल ब्रोमाइड है, मिथिल ब्रोमाइड में से ब्रोमाइड आयन दैट इज न्यूक्लियोफाइल को OH निगेटिव ने क्या कर दिया, सब्स्टिट्यूट कर दिया और क्या बना दिया, अल्कोहल. तो बहुत ही सिंपल रिएक्शन है जहां पे ये न्यूक्लियोफाइल Br को क्या कर रहा है, सब्स्टिट्यूट कर रहा है. दूसरा एग्जाम्पल हम लोग KOH के साथ करते हैं, यही रिएक्शन मैंने अगर KOH के साथ कर दी तो व्हाट शुड बी द प्रोडक्ट, आप लिख सकते हो, चलो लिखो, राइट ऑन द प्रोडक्ट क्या होगा, फिर से वही होगा, OH विल रिप्लेस एज द Br, सो इट इज कन्वर्टेड इनटू CH3OH लाइक दिस. ठीक है, और बाय प्रोडक्ट में क्या मिलेगा, KBr. देन द थर्ड वन हैव मॉइस्ट Ag2O है. मॉइस्ट Ag2O का मतलब होता है कि ये जो पर्टिकुलरली सिल्वर ऑक्साइड होता है, इसको हमने काय में ले लिया, वाटर में ले लिया. अब वाटर में अगर लेता है तो ये क्या बनाता है, ये बनाता है ट्वाइस ऑफ AgOH बना देता है. ठीक है ना, मतलब ये क्या बन गया, सिल्वर हाइड्रोक्साइड बनाता है. ठीक है, तो इसे हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, देखो कि अगर मेरे पास में Ag2O है,
और मैं इसे किस में लेता हूं, H2O में लेता हूं, तो ये क्या बना रहा है, दैट इज AgOH। देखो ये ध्यान में रखना हमेशा कि मॉइस्ट AgO का मतलब ये होता है कि अगर AgO वाटर के कॉन्टेक्ट में आ जाए तो वो क्या बनाएगा, सिल्वर हाइड्रोक्साइड। ठीक है, तो ये पोटेशियम या फिर सोडियम के हाइड्रोक्साइड जैसा ही काम करेगा, लेकिन लिखते वक्त सिर्फ इसको किस तरह से लिखा गया है, इट्स नॉट लाइक दैट AgOH, इट इज राइट डाउन इन टर्म्स ऑफ व्हाट, Ag2O, और वो भी कैसे लिखा है, मॉइस्ट। तो इस पे ध्यान देना होगा आपको कि मॉइस्ट Ag2O है, मतलब एक्चुअली वहां पे प्रेजेंट कौन है, प्रेजेंट कौन है, AgOH के साथ ही रिएक्शन हो रही है। सो ठीक है, सो इसे लिखते वक्त इस तरह से लिखा जाता है Ag2O मॉइस्ट, और इसे इसके साथ रिएक्शन करेंगे तो फिर से क्या होगा, हमारे पास में क्या मिलेगा, CH3OH मिलेगा, और यहाँ पे बाय प्रोडक्ट में कौन मिलेगा, AgBr सिल्वर ब्रोमाइड मिल जाएगा। ठीक है, तो ये तीन रिएजेंट्स ऐसे हैं जहां पर हम लोग Br को किस से सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, OH से सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। आपने देखा था कि हमारे पास जब अल्कोहल था तो अल्कोहल को हमने अल्किल हैलाइड में कैसे कन्वर्ट किया था, तीन रिएजेंट थे हमारे पास में, PX3 था, PX5 था और SOCl2 था। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, अल्किल हैलाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट कर रहे हैं। अल्किल हैलाइड जब अल्कोहल में कन्वर्ट करना होता है तो आपको रिप्लेस क्या करना होता है, Br मतलब हैलोजन को रिप्लेस करना होता है OH से। जब हैलोजन OH से रिप्लेस करना है तो हमारे पास में तीन रिएजेंट्स रहेंगे, एक रहेगा एक्वियस NaOH, एक्वियस KOH और मॉइस्ट Ag2O। इन तीनों में से कोई भी एक रिएजेंट यूज करके अगर आप इस रिएक्शन को करते हो तो इसे क्या कहा जाता है, अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस ऑफ अल्किल हैलाइड। ठीक है, सो दैट इज व्हाट रिएक्शन ऑफ एक्वियस NaOH, एक्वियस KOH एंड मॉइस्ट Ag2O, ये आपको अल्किल हैलाइड से क्या बना के देगा, इट विल कन्वर्ट द Rx इनटू व्हाट एग्जैक्टली, ROH। ठीक है, अल्किल हैलाइड को कैसे कन्वर्ट कर लिया इसने, अल्कोहल में। दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन, क्योंकि मैकेनिज्म में भी ये पूछी जा सकती है या फिर दैट कैन बी आस्क्ड इन द कन्वर्जेंस। ठीक है, तो ये पहली रिएक्शन होगी NaOH, KOH या फिर Ag2O के साथ। अच्छा ठीक है, द सेकेंड रिएक्शन विल गो विद द सेकेंड, सेकेंड रिएक्शन में देखो, सेकेंड रिएक्शन इट इज ट्रीटेड विद नाइट्राइल और साइनाइड। ठीक है, so that is I will write down the reaction, that is of like this, reaction with KCN or AgCN। ठीक है, so हम लोग इसे क्या कह सकते हैं, इन शॉर्ट मतलब ये अगर दोनों कंपाउंड को मैं कलेक्टिवली कहूं तो इसे हम लोग पोटेशियम साइनाइड भी कह सकते हैं या फिर इसे क्या कह सकते हैं, नाइट्राइल ग्रुप भी कह सकते हैं। देखो साइनाइड मतलब CN होता है, नाइट्राइल मतलब भी CN ही होता है। ठीक है, तो हम लोग नाइट्राइल ग्रुप यूज करेंगे, दैट इज व्हाट द रिएक्शन विद द RX। ठीक है, तो रिएक्शन कैसे होगी, देखो फॉर एग्जांपल अगर मैंने इस तरह से इसको लिख दिया, ठीक है जनरल रिएक्शन लिख के देखते हैं, अगर RX है और RX के साथ में मैंने KCN को ट्रीट कर दिया। ठीक है, अब ये जो KCN लेना होता है वो होता है अल्कोहलिक और इसे भी जनरली बॉइल या हीट किया जाता है, और दूसरी रिएक्शन मैंने ले ली RHC किसके साथ में, AgCN के साथ में ले ली, वो भी मैंने अल्कोहलिक ले लिया। ठीक है, और इसे भी मैंने बॉइल कर दिया। देखो दोनों रिएक्शन में सिर्फ मैंने क्या चेंज कर दिया, मेटल चेंज कर दिया, हालांकि द रिएक्शन इट इज रिलेटेड विद द साइनाइड और द नाइट्राइल, लेकिन देखो ऐसे नहीं होगा जैसे हमने KOH या NaOH लेके उसको क्या कर दिया, अल्कोहल में कन्वर्ट कर दिया, जो भी काम NaOH का था वही KOH ने कर दिया। सो दैट इज वेरी सिंपल। ओके, इसमें इस तरह से नहीं होगा, इसमें क्या डिफरेंस आता है हम लोग देखते हैं कि जब RX KCN के साथ ट्रीट होगा तो यहाँ पे क्या बनेगा, RCN बनेगा। ठीक है, मतलब सीधी तरह से यहाँ पे X निगेटिव जो होगा ये निगेटिव पार्ट कौन रिप्लेस करेगा, CN निगेटिव रिप्लेस कर देगा, लेकिन जब हम लोग RX की रिएक्शन AgCN के साथ करते हैं तो वहां पे साइनाइड न बनते हुए वहां पे बनता है NC। NC का मतलब होता है दैट इज ऑफ आइसो साइनाइड। ठीक है, देखो CN माने कौन सा ग्रुप होता है, साइनो है ना, और ये NC माने कौन सा ग्रुप होता है, आइसो साइनो ग्रुप होता है। ठीक है, तो ये दोनों में डिफरेंस आ गया, हालांकि लेते वक्त हमने तो साइनाइड साइनाइड ही लिया था, लेकिन ये साइनाइड पोटेशियम के साथ है और दूसरा वाला साइनाइड किसके साथ है, सिल्वर के साथ है। तो ये चीज, ये व्हाई दिस इज द डिफरेंस दैट हैज बीन टेक्स प्लेस, when the RX it is reacted with the KCN and the AgCN, तो इसका बहुत सिंपल सा रीजन है। देखो जब हम लोग CN negative consider करते हैं, ठीक है ना, CN negative जब consider करते हैं
तो ये जो साइनो ग्रुप होता है, ये साइनो ग्रुप को जनरली कहा जाता है एम्बिडेंट है, ठीक है। तो इसे क्या कहा गया है, एम्बिडेंट है। एम्बिडेंट का मतलब ये होता है कि जब भी कोई रिएक्शन इस पे होगी तो रिएक्शन होते वक्त हो सकता है कि ये पर्टिकुलर ग्रुप कार्बन के थ्रू अटैच हो जाए, ठीक है, या फिर यही ग्रुप किसके थ्रू अटैच हो जाए, नाइट्रोजन के थ्रू अटैच हो जाए। मतलब इसमें दो बाइंडिंग साइट्स, दो बॉन्डिंग बन सकते हैं, दो टाइप, दो जगह पे बॉन्डिंग बन सकते हैं। या तो आने वाला ग्रुप कार्बन से बॉन्ड बनाएगा या फिर नाइट्रोजन से बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। जब साइनाइड हम लोग ग्रुप लिखते हैं तो साइनाइड ग्रुप में क्या होता है, देखो सी ट्रिपल बॉन्ड एन होता है, ठीक है, और सी ट्रिपल बॉन्ड एन में इस पे लोन पेयर होती है और इस पे क्या होता है, निगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि दोनों के पास में, ये जो साइनाइड ग्रुप मैंने अभी लिखा है, ये साइनाइड ग्रुप में दोनों के पास में भी इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर में, इसे कह सकता हूं इलेक्ट्रॉन की पेयर है ना, तो इलेक्ट्रॉन की पेयर कार्बन भी दे सकता है नाइट्रोजन भी दे सकता है। तो इसीलिए ये जो आर पॉजिटिव अटैक होगा, ये आर पॉजिटिव अटैक सी के थ्रू भी हो सकता है या फिर वही आर पॉजिटिव अटैक किसके थ्रू हो सकता है, इट विल बी थ्रू द नाइट्रोजन। तो इन दोनों में ऐसा क्या डिफरेंस आ रहा है जिसकी वजह से ये आर सी एन को कार्बन के थ्रू अटैच हो रहा है और यहाँ पे ये आर सी एन को नाइट्रोजन के थ्रू अटैच हो रहा है। तो इट्स अ वेरी सिंपल पर्टिकुलरली रीजन इज दैट कि जब भी हमारे पास में KCN और AgCN, ठीक है, ये हम लोग लेते हैं तो ये जो पर्टिकुलर बॉन्ड होता है K और C में और Ag और C में, तो ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड को जनरली ऐसे कहा जाता है कि इट इज हैविंग अ मोर आयनिक कैरेक्टर, ठीक है। तो इट इज ऑफ हैविंग अ मोर आयनिक कैरेक्टर। ये मोर आयनिक कैरेक्टर होने के कारण यहाँ पे ये आसानी से किसमें डिसोशिएट हो सकता है, के पॉजिटिव और सी एन निगेटिव में डिसोशिएट हो सकता है। लेकिन ये जो पर्टिकुलर बॉन्ड है, ये बॉन्ड लेस आयोनिक है, मतलब ज्यादातर वो किस तरह का होता है, कोवेलेंट नेचर का होता है, तो ये बॉन्ड आसानी से ब्रेक नहीं होगा। तो आर पॉजिटिव जब अटैक करेगा तो आर पॉजिटिव के लिए कार्बन की पेयर, इलेक्ट्रॉन पेयर अवेलेबल है ही नहीं, तो वो किसके थ्रू अटैच होगा, नाइट्रोजन के थ्रू अटैच होगा और इसी कारण वहां पे आर सी एन की जगह क्या बनेगा, आर एन सी बनेगा, ठीक है। तो ये दो पर्टिकुलरली रीजंस को ध्यान में रखना है कि केसीएम के साथ अटैक करते वक्त केसीएम का बॉन्ड आयोनिक होता है तो सीधी तरह से साइनाइड आयन निकल जाता है, तो साइनाइड आयन आसानी से एक्स को सब्स्टिट्यूट कर पाता है। लेकिन जब वही रिएक्शन हम लोग एजीसीएम के साथ करते हैं तो एजीसीएम में जो बॉन्ड होता है वो कौन सा होता है, कोवेलेंट होता है, जो ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से कार्बन की जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो आर पॉजिटिव को आसानी से नहीं मिल पाती है, जिसकी वजह से ये आर पॉजिटिव कार्बन की थ्रू अटैच न होते हुए इट विल बी अटैचेस थ्रू द नाइट्रोजन। अगर आर ने नाइट्रोजन के थ्रू अगर बॉन्ड बना लिया तो नेचुरली वो कंपाउंड किस तरह से दिखाई देगा, आर एंड सी। सो दैट इज अ केस कि when we reacted that is KCN, we are getting a product cyanide, and when we reacted of AgCN we get the product RNC, that is isocyanide, ठीक है। तो इसके हमें एक नाम लिख लेता हूं, दैट इज वी जनरली कंसिडर्ड इट इज ऑफ व्हाट, अल्किल साइनाइड, ठीक है, और इसे क्या कहा जाएगा, अल्किल आइसो साइनाइड, ठीक है। तो ये रीजन ध्यान में आ गया, केसीएन और एजीसीएन जब हम लोग अटैच करते हैं तो केसीएन से क्या मिलेगा, साइनाइड, और एजीसीएन से क्या मिलेगा, आइसो साइनाइड, ठीक है, बिकॉज ऑफ द आयनिक एंड कोवेलेंट कैरेक्टर ऑफ द पोटेशियम एंड सिल्वर विद कार्बन, ठीक है। तो ये दूसरी रिएक्शन है जहां पर हम लोग ये चीज कर सकते हैं, ठीक है, ये दूसरा कन्वर्शन हो गया। अब तीसरे कन्वर्शन में हम लोग अगर जाते हैं तो तीसरे कन्वर्शन में मैं एक प्रोसेस लिख लेता हूं, दैट इज जनरली कंसिडर्ड एज अमोनोलिसिस, ठीक है। अमोनोलिसिस, अमोनोलिसिस का मतलब होता है आर एच की रिएक्शन हमें करनी होती है अमोनिया के साथ में, ठीक है। तो हम लोग करके देखते हैं, देखो आर एक्स अगर मैं कंसिडर करता हूं आर एक्स, और मैंने यहां पे कंसीडर कर लिया कि मैंने अमोनिया इसके साथ रिएक्ट करना है, ठीक है, वो अल्कोहलिक हो सकता है, अल्कोहलिक अमोनिया अगर हम लोग ले लेते हैं तो अल्कोहलिक अमोनिया जब आर एक्स के साथ रिएक्ट होगा तो हम लोग पहले क्या करते हैं, उसका डिसोसिएशन एक बार देख लेते हैं कैसे क्या हो सकता है, क्योंकि हमें एक्स निगेटिव को रिप्लेस करना है तो यहां से निगेटिव पार्ट को निकालना होगा। तो एक काम करते हैं, यहां पर मैं लिख लेता हूं, इसे मैं रिप्रेजेंट कर देता हूं इस तरह से, आर पॉजिटिव और एक्स निगेटिव, और NH3 में से क्या नाइट्रोजन और हाइड्रोजन में काफी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस होता है,
है ना, तो पोलैरिटी भी होती है, तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड आसानी से ब्रेक हो सकता है। तो इस तरह से मैंने अगर इसमें H पॉजिटिव लिख लिया और दूसरा लिख लिया कौन सा वाला NH2 नेगेटिव, तो देखो अमोनिया में हमें क्या मिल गया, NH2 नेगेटिव मिल गया। ये NH2 नेगेटिव किसे रिप्लेस करेगा, H नेगेटिव को रिप्लेस करेगा। तो इस तरह से अगर हम लोग रिएक्शन करते हैं लिखते हैं तो यहाँ पर क्या मिलना चाहिए, R NH2 मिलना चाहिए और क्या निकलेगा बाय प्रोडक्ट में HH में। इसी रिएक्शन को थोड़ा इस तरह से लिख लेता हूं, दैट इज ऑफ H NH2, इज इट ओके। तो NH3 है तो यहाँ पे क्या निकलेगा, दैट इज ऑफ HX निकल जाएगा, तो HX निकलेगा तो यहाँ पे क्या बनेगा, RNH2। अब ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, तो NH2 ग्रुप जनरली होता है प्राइमरी अमाइन, ठीक है। सो इसे हम लोग बता सकते हैं दैट इज कंसिडर्ड एज अल्किल अमाइन, ठीक है। तो ये अल्किल अमाइन बनेगा, तो अमोनोलिसिस से क्या होता है, अमोनोलिसिस से होता ये है कि जनरली अमोनोलिसिस से अल्किल हैलाइड में से एक्स आसानी से रिप्लेस हो जाता है NH2 से एंड दैट इज कन्वर्टेड इनटू द अल्किल अमाइन, दैट इज ऑफ प्राइमरी, ठीक है ना। ये इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ, प्राइमरी अल्किल अमाइन भी बन सकते हैं, ठीक है। सो बेटर वे यू कैन राइट डाउन लाइक दिस, अल्किल अमाइन मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन इसमें एक चीज हमेशा ध्यान में रखो कि यहाँ पर ये किस तरह से लिया जाता है, एक्सेस RX एक ही रहेगा लेकिन अमोनिया कैसे लेना है, एक्सेस फॉर्म में लेना है। यही रिएक्शन को और दूसरी तरह से भी हम लोग यूज कर सकते हैं। देखो ये एक रिएक्शन होगी, दूसरी रिएक्शन में क्या होगा कि अगर समझो मैंने अमोनिया ले लिया, ठीक है, और उसके साथ रिएक्शन कर ली मैंने RX की, देखो मैंने प्रायोरिटी बदल दी अभी, ठीक है। तो वहां पर क्या रिएक्शन होगी, वैसे ही रिएक्शन होगी जैसे यहां पर हुई थी, क्या होगा फिर से यहां से HX निकल जाएगा और RNH2 बन जाएगा। तो मैंने लिख लिया देखो RNH2 और यहां से मैंने क्या निकाल लिया, HX निकाल लिया, इज इट ओके। तो ये क्या बन गया यहाँ पे, ये बन गया सपोज प्राइमरी अमाइन बन गया यहाँ पे, फाइन। लेकिन अगर मैंने यहां पर अमाउंट दे दी, जैसे कि मैंने इसको क्या लिख लिया अभी, एक्सेस, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैंने अमोनिया एक्सेस लिया था, यहाँ पे मैंने क्या एक्सेस ले लिया, RX एक्सेस ले लिया। तो ये RX एक्सेस लेने के कारण होता यह है कि कंटिन्यूअसली देयर इज अ रिप्लेसमेंट ऑफ द हाइड्रोजन बाय अल्किल ग्रुप। चेक करो, ये अमोनिया था, ये अमोनिया में से एक हाइड्रोजन किससे रिप्लेस हो गया, R से, ठीक है। तो यही चीज अगर मैं आगे बढ़ाता हूं यहाँ पे, मैंने RX ले लिया तो फिर से क्या होगा, इसमें से क्या निकल जाएगा, HX निकल जाएगा, तो यहां पे क्या बनेगा, R2NH बनेगा, है ना। उसी को मैं अगर और फॉरवर्ड करता हूं इस तरह से, दैट इज ऑफ RX के साथ में, तो यहां पे क्या बनेगा, R3N बन जाएगा, ठीक है। अब देखो हर बार नाइट्रोजन पे क्या होती है, दैट इज ऑफ लोन पेयर की वजह से वो कैसे होता है, इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर होता है। तो अगर मैंने इसकी रिएक्शन RX से कर दी फिर से एक बार, ठीक है, अब यहाँ पे रिप्लेसेबल हाइड्रोजन तो नहीं है लेकिन फिर भी ये रिएक्शन पॉसिबल हो सकती है, कैसे, क्योंकि RX में देखो जब बॉन्ड ब्रेक होगा तो ये पार्ट क्या बनेगा, पॉजिटिव बनेगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ डेल पॉजिटिव एंड डेल नेगेटिव। तो होगा ये कि जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो बॉन्ड ब्रेक होने के कारण R पॉजिटिव किस पे अटैक करेगा, R पॉजिटिव विल अटैक ऑन अ लोन पेयर ऑफ नाइट्रोजन, ठीक है। तो ये दोनों में अगर बॉन्ड बन जाता है तो यहाँ पे क्या बनेगा, R4 बन जाएगा, N पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि उसने एक इलेक्ट्रॉन सामने वाले के साथ में शेयर कर लिया है। और X कैसे रहेगा, इन द फॉर्म ऑफ दिस वन, R4N पॉजिटिव एंड X नेगेटिव, इस तरह से, ठीक है। तो इसे हम लोग क्या देते हैं, दैट इज कंसिडर्ड एज अ सेकेंडरी अमाइन। ये क्या बन गया, टर्शियरी अमाइन। और टर्शियरी अमाइन की रिएक्शन और एक बार RX के साथ में करते हैं तो इसे क्या कहते हैं, दैट इज कंसिडर एज क्वार्टरनरी, ठीक है, क्वार्टरनरी बेसिस ऑफ अमोनियम हैलाइड। और ये जो बनता है इसे जनरली कंसिडर किया जाता है एज अ साल्ट, ठीक है। सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन कि व्हेन अमोनिया और RX की जब रिएक्शन करेंगे तो अमोनिया और RX की रिएक्शन करते वक्त ये ध्यान में रखना होगा कि कौन सी चीज एक्सेस में ली है। अगर आपने अमोनिया एक्सेस में लिया है, R एक ही है तो नेचुरली प्राइमरी अमाइन एक ही प्रोडक्ट बनेगा, RNH2 बनेगा। लेकिन वही अगर मैंने RX एक्सेस में ले लिया तो ये RX जो है वो कंटिन्यूअसली NH3 के साथ रिएक्ट होते जाएगा और वो काय में कन्वर्ट होते जाएगा, पहले प्राइमरी अमाइन, फिर सेकेंडरी अमाइन, फिर टर्शियरी अमाइन, फिर क्वार्टरनरी अमोनियम हैलाइड, दैट इज साल्ट में कन्वर्ट होते जाएगा, ठीक है। तो इस रिएक्शन को मैं एक नाम दे देता हूं, दैट इज जनरली कंसिडर्ड एज अ होपमैन्स एग्जॉस्टिव अल्किलेशन। अल्किलेशन क्यों बोल दिया इसको,
क्योंकि हर बार अमोनिया का हाइड्रोजन कौन से ग्रुप से रिप्लेस हो रहा है, अल्किल ग्रुप से रिप्लेस हो रहा है, ठीक है, ये अल्किल ग्रुप होता है, तो अल्किल ग्रुप से रिप्लेस हो रहा है, इसीलिए इसे जनरली क्या कहा जाता है, एग्जॉस्टिव अल्किलेशन। जैसे हमने CH4 में से हाइड्रोजन को Cl से रिप्लेस करते गए थे ना, CH3Cl, CH2Cl2 लाइक दिस, तो इसमें हर बार हाइड्रोजन किससे रिप्लेस हुआ था, Cl से, तो प्रोसेस को क्या कहा था हमने, क्लोरीनेशन। तो यहाँ पे हर बार हाइड्रोजन किससे रिप्लेस हो रहा है, अल्किल ग्रुप से, तो प्रोसेस को क्या कहेंगे हम लोग, अल्किलेशन, ठीक है। सो दैट इज व्हाट एग्जैक्टली इट इज कॉल्ड एज होफमैन एग्जॉस्टिव अल्किलेशन। एग्जॉस्टिव अल्किलेशन का मतलब वो तब तक होते रहेगा जब तक वो पूरा का पूरा रिएक्ट नहीं हो जाता, मतलब आगे इसके आगे रिएक्शन नहीं होगी, ये उसका एंड पॉइंट हो गया, तो ठीक है, तो फाइनल प्रोडक्ट तक के वो रिएक्शन होते रहते हैं, ठीक है। तो ये दोनों रिएक्शंस को आपको नोट करना होगा, दीज आर बोथ आर इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये रिएक्शन आपको भले ही यहाँ पे अल्किल हैलाइड में दी होगी, यही रिएक्शन है, वही कंटेंट है, प्रोपोर्शन बदल दिया, लेकिन ये आपको कंपाउंड कंटेनिंग नाइट्रोजन वाला जो चैप्टर आएगा आगे ऑर्गेनिक में, उसमें आपको ये रिपीट होने वाली है, ठीक है। प्रोसेस सेम है, सिर्फ इसको ध्यान में रखना है कि कौन सी चीज यहाँ पे एक्सेस ली है, ठीक है, प्रोसेस वही है, ठीक है। दैट इज प्रोसेस इज कॉल्ड एज व्हाट राइट नाउ देन, अमोनोलिसिस। इसे हम लोग अमोनोलिसिस कहेंगे, इसे क्या कहेंगे हम लोग, होफमैन एग्जॉस्टिव अल्किलेशन। ये अमोनिया के साथ में रिएक्शन है, तो ये अल्किल हैलाइड के साथ में रिएक्शन, ठीक है। इसको थोड़ा सा लिख के देखो, राइटिंग प्रैक्टिस में अगर रखते हो तो वो चीजें हमेशा क्लियर होते जाती है, ठीक है। तो ये तीसरी रिएक्शन थी, दैट इज कंसीडर्ड एज अमोनोलिसिस, रिएक्शन ऑफ अल्किल हैलाइड विद अमोनिया, फॉर्मेशन ऑफ अमाइंस। वो आप एक अमाइन भी बना सकते हो, मिक्सचर ऑफ अमाइंस भी बना सकते हो। एक अमाइन अगर बनाना है तो एक्सेस ऑफ अमोनिया लेना होगा, और अगर आपको मिक्सचर ऑफ अमाइंस बनाने हैं तो RS एक्सेस में लेना होगा अमोनिया के साथ में, ठीक है। देन फोर्थ रिएक्शन वी विल गो विद दिस वन, इट इज ऑफ विलियमसन्स इथरीफिकेशन, विलियमसन्स इथरीफिकेशन। देखो रिएक्शन के नाम पे से ही ध्यान में आना चाहिए कि वहां पे क्या चेंजेस होने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो प्रोसेस में क्या बताया है, इथरीफिकेशन। इथरीफिकेशन का मतलब होता है कि वो इथर बनाएगा, ठीक है। तो इथर का जनरल फॉर्मूला होता है, जनरली रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग ROR से, ठीक है। तो हमारे पास एक्चुअली रॉ मटेरियल कौन है, RX है, इससे हम लोग क्या बनाने वाले हैं, इथर, मतलब कौन, ROR बनाएंगे, ठीक है। तो यहां पर हमें इस तरह का कोई रिएजेंट चाहिए कि वो रिएजेंट X को किससे रिप्लेस करे, OR, ठीक है ना, OR से रिप्लेस करे, मतलब OR, इसमें मैं अगर ये बॉन्ड ब्रेक कर लेता हूं तो ये क्या बनेगा, यहाँ पे R पॉजिटिव बनेगा और ये OR क्या बनेगा, निगेटिव बनेगा। इसे हम लोग जनरली क्या कहते हैं, अल्कोक्साइड आयन, है ना, अल्कोक्साइड आयन। और इसमें O निगेटिव है, ये O निगेटिव किसके साथ अटैच होगा, R पॉजिटिव के साथ अटैच होगा, तो क्या बनाएगा यहाँ पे, दैट विल कंसिडर्ड एज अ इथर, ये इथर बनाएगा, ठीक है। तो ये विलियमसन इथरीफिकेशन है, तो नेचुरली जब भी कोई नेम रिएक्शन आपके सामने आती है तो उसका कंटेंट जो होता है वो मोस्टली फिक्स होता है, ठीक है। तो इसलिए ये चीजें ध्यान में रखना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि कोई वेरिएशन है ही नहीं, आपको विलियमसन इथरीफिकेशन अगर दिया है तो उसका कंटेंट भी फिक्स होगा, लेकिन उसे ध्यान में रखो बाय स्टेप वाइज। जैसे देखो कि हमें जरूरत है अब किसकी, आर ओ निगेटिव की जरूरत है, ऐसा कौन सा केमिकल है जो आसानी से हमें आर ओ निगेटिव दे सकता है। जैसे कि O के साथ में कोई ऐसा अटैच होना चाहिए जो उसके साथ में आयनिक बॉन्ड बनाए और जब भी रिएक्शन करनी हो वो आसानी से उसके साथ से उस पे से डिसोसिएट हो जाए, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूं, यहां पे आई विल राइट डाउन दिस वन, दैट इज लाइक दिस, ये मैंने ले लिया ROH पहला, तो OH में ये O और H का बॉन्ड में जनरली ब्रेक कर सकता हूं, लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि OH का बॉन्ड अल्किल ग्रुप प्रेजेंट होने की वजह से ये थोड़ा सा लेस पोलर बन जाता है, तो इसीलिए इसमें कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा बनता है, आयोनिक कम बनता है, तो इसके इसे हम लोग और ज्यादा आयोनिक में कन्वर्ट करके देखते हैं। तो इसलिए इसमें ये इसकी रिएक्शन की जाती है सोडियम मेटल के साथ। सोडियम मेटल के साथ जब रिएक्शन करते हैं तो सोडियम मेटल हाइड्रोजन को क्या कर देता है, रिप्लेस कर देता है, और इट इज कन्वर्टेड इनटू व्हाट, RONA, जहां पर अब हम इसमें लिख सकते हैं दैट इज ऑफ निगेटिव एंड दिस इज व्हाट पॉजिटिव। जिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में इस तरह का अगर रिप्रेजेंटेशन है तो समझ लेना वहां पे कौन सा बॉन्ड आ गया, आयोनिक, और आयोनिक बॉन्ड आसानी से हम लोग उसको क्या कर सकेंगे, डिसोसिएट कर पाएंगे, ठीक है। अब इसी को अगर मैं इस तरह से लिखता हूं, इसी को, ठीक है, नेक्स्ट लाइन में लिखते हैं, RONA है, तो इसको मैं अगर डिसोसिएट करता हूं तो ये क्या बनेगा, आर पॉजिटिव बनाएगा और ओ सॉरी दैट इज ऑफ आर ओ निगेटिव बनाएगा और NA क्या बनाएगा, पॉजिटिव बनाएगा। चलो ये तो मिल गया हमें, कौन मिल गया, अल्कोक्साइड मिल गया, ठीक
ठीक है, या अल्कोऑक्साइड आयन, ये इस तरह से बन सकता है अगर हम लोग RONA अगर रिएक्ट करते हैं तो। ठीक है, एक्चुअल रिएक्शन एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारे पास में सपोज RX है, ठीक है, और इसकी रिएक्शन मैंने किसके साथ कर ली, मैंने इस तरह से लिखा है इसको, देखो RONA को मैंने RONA इस तरह से लिखा है, ठीक है, वैसे भी ये बॉन्ड ब्रेक होने वाला है, तो यहाँ पे जब ये प्रोसेस होगी तो प्रोसेस होते वक्त यहाँ पे कौन निकल जाएगा, ये वाला निकल जाएगा NX, ऐसे चलो ठीक है देखते हैं, डेल पॉजिटिव दिस इज डेल निगेटिव, ये क्या बना डेल पॉजिटिव और ये क्या बनता है डेल निगेटिव, इस तरह से लिखा जाए या पॉजिटिव निगेटिव डायरेक्ट भी लिखा सकते हैं आयनिक बॉन्ड होने के कारण, ठीक है, तो ये रहेगा पॉजिटिव और ये क्या रहेगा निगेटिव रहेगा, तो यहाँ पर ये पॉजिटिव और निगेटिव इसमें बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, तो इस तरह से यहाँ पे क्या मिलेगा आर ओ आर मिलेगा और प्लस क्या निकलेगा यहाँ से एन एक्स निकलेगा, तो ये क्या बन गया इथर बन गया, ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल रिएक्शन है जहां पर आपको इथर आप बनाओगे बाय यूजिंग व्हाट विलियमसन इथरीफिकेशन, और वहां पे आपका रॉ मटेरियल क्या रहेगा आर एक्स रहेगा, आपने दसवीं में एक रिएक्शन सीखी थी इथरीफिकेशन वाली, वो कौन सी थी फिशर, लेकिन फिशर इथरीफिकेशन वो अलग चीज है, ये इथरीफिकेशन कौन सा है विलियमसन है, फिशर इथरीफिकेशन में हम लोग जनरली एसिड और अल्कोहल की रिएक्शन करते हैं ना, आर सी ओ ओ एच और आर ओ एच की रिएक्शन करते हैं, यहाँ पर विलियमसन इथरीफिकेशन में इसने किसकी रिएक्शन कर ली आर एक्स की रिएक्शन कर ली आर ओ एन ए के साथ में, ठीक है, इसे मैं फिर से एक बार लिखता हूँ, देखो क्लियर करो क्या होने वाला है, देखो ये कौन सा वाला आयन हमारा था अल्कोक्साइड आयन, ओके, और इसमें एग्जाम्पल में मैं इस तरह से लिखता हूँ दैट इज ऑफ आर एक्स वेन ट्रीटेड विद एन ए ओ आर, ओके, सो वेन इट हैज बीन ट्रीटेड इन दिस वे सो इट इज कन्वर्टेड इन टू आर ओ आर प्लस एन एक्स, ठीक है, सो ये बन गया ईथर। अब इसका अप्लीकेशन देखो कैसे है, ये जो ईथर होता है ईथर का फॉर्मूला हम लोग इस तरह से लिखते हैं, तो ईथर को हम लोग दो तरह से लिख सकते हैं आर ओ आर और आर ओ आर डैश, है ना, इसका मतलब ये हुआ कि इसमें दोनों जो अल्किल ग्रुप है आर और आर ये दोनों के दोनों सेम है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है सिंपल ईथर कहा जाता है ना, और वही अगर डिफरेंट आ गया तो इसे जनरली कौन सा कहा जाता है मिक्स्ड ईथर कहा जाता है, तो विलियमसन इथरीफिकेशन से हम लोग क्या कर सकते हैं विलियमसन इथरीफिकेशन से हम दोनों टाइप के इथर्स बना सकते हैं, सो इट इज अ वेरी लार्ज एप्लीकेशन फॉर दिस पर्टिकुलर रिएक्शन कि इथर बनाने के लिए ये सिंपलेस्ट प्रोसेस होती है जहां पे सिंपल और मिक्स इथर हम लोग दोनों बना सकते हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल लेकर देखते हैं, ये रिएक्शन तो मैंने लिख ली यहां पर, ठीक है, तो उस हिसाब से हम लोग एक एग्जाम्पल लिखते हैं, जैसे कि आर एक्स अगर है इसके साथ में मैंने एन ए ओ आर अटैच कर दिया तो यहाँ पे क्या बना आर ओ आर बन गया और एनएक्स निकल गया, ये एक रिएक्शन है, ये दूसरी रिएक्शन मैंने ले ली वही आर एक्स ले लिया लेकिन यहाँ पे मैंने क्या कर दिया एन ओ आर, मतलब ये आर और ये आर क्या बन गया सेम, ये आर और आर डैश क्या बन गया डिफरेंट, तो यहाँ पे क्या होगा आर ओ आर बनेगा और फिर से क्या बनेगा एनएक्स, ठीक है, चेक कर लेते हैं इस ये आर डैश बनेगा, ठीक है, तो एग्जाम्पल में अगर मैंने समझो सी एच थ्री बी आर ले लिया और यहाँ पे लेते वक्त ये जो सोडियम अल्कोऑक्साइड है इसे जनरली कहा जाता है सोडियम अल्कोऑक्साइड, तो ये जो लिया मैंने सपोज ये ले लिया मैंने NaOCH3 ले लिया, अब ये कौन सा बन गया सोडियम अल्कोऑक्साइड के हिसाब से इसका नाम क्या बन गया सोडियम अल की जगह क्या रखेंगे मिथ, ठीक है, सो दैट बिकम्स व्हाट मिथॉक्साइड, ये मिथॉक्साइड बन जाता है तो सोडियम मिथॉक्साइड है, ठीक है, तो सोडियम मिथॉक्साइड में फिर से क्या निकल जाएगा NaBr निकल जाएगा, तो यहाँ पे क्या बनेगा CH3O CH3 बन जाएगा और साइड प्रोडक्ट में क्या बनेगा आपके पास RNaBr बन जाएगा, देखो यहाँ पे दोनों अल्किल ग्रुप जो है वो दोनों अल्किल ग्रुप कैसे है सेम है, तो ये कौन सा वाला इथर बन गया सिंपल इथर बन गया, ठीक है, इसे हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं ये दोनों मिथिल ग्रुप है, ठीक है, और ये इथर बना रहा है सो दैट इज व्हाई इट इज कंसीडर्ड एज अ डायमिथिल इथर, इस तरह से इसका नाम दे सकते हैं, ठीक है, ये कौन बना आपके पास में मिथिल ब्रोमाइड, ओके, सेकेंड एग्जाम्पल मिक्स इथर के लिए लेके देखते हैं, हो सकता है कि अल्किल ग्रुप यहाँ पे चेंज करो या फिर वहां पे चेंज करो कैसे भी, ठीक है, सो वी विल गो विद दिस वन CH3Br ले लिया मैंने और मैंने ले लिया NaOC2H5 ले लिया, देखो मैंने अल्किल ग्रुप बदल दिया अभी, ठीक है, तो ये अल्किल ग्रुप जब मैंने बदल दिया तो यहाँ पे इसका नाम क्या बनेगा, देखो यहाँ पे मैंने क्या लिख लिया था दैट इज ऑफ सोडियम मिथॉक्साइड क्योंकि मिथिल ग्रुप था, यहाँ पे कौन है इथिल ग्रुप है तो इसका नाम क्या बना सोडियम इथॉक्साइड, ठीक है, ये मिथिल ब्रोमाइड तो वही है, ठीक है, तो इसके बाद यहाँ पे जब रिएक्शन होगी तो यहाँ क्या निकलेगा
NADR निकल जाएगा तो यहां पे बनेगा CH3OC2H5 ओके प्लस NADR फाइन। सो यहां पे जो इथर बन रहा है इसमें देखो दोनों अल्किल ग्रुप कैसे है डिफरेंट है, एक इथिल है एक मिथिल है, तो यहां इसे अगर नाम देना है तो अल्फाबेटिकली चला ठीक है, तो अल्फाबेटिकली पहले कौन आएगा इथिल आएगा, तो पहले मैं लिख लेता हूं इथिल, उसके बाद में कौन आएगा मिथिल, और ये क्या बना रहा है इथर, ओ लिंकेज है तो दैट इज व्हाट इथर, सो इथिल मिथिल इथर ठीक है। सो व्हाट एग्जैक्टली द थिंग इट इज दैट कि व्हेन विलियमसन इथरीफिकेशन हैज बीन कैरिड आउट वी कैन प्रिपेयर द टू टाइप्स ऑफ इथर, सिंपल इथर मिक्स्ड इथर डिपेंडिंग अपॉन व्हाट द अल्किल ग्रुप दे हैव बीन टेकन इन द अल्किल हैलाइड एंड द सोडियम अल्कोऑक्साइड। अल्किल हैलाइड और सोडियम अल्कोऑक्साइड में दोनों अल्किल ग्रुप अगर सेम है तो वो सिंपल इथर बनाएगा, अगर वो दोनों डिफरेंट है तो वो मिक्स्ड इथर बनाएगा। Is it okay? So this is again one of the main reaction that is Williamson etherification. I hope it is clear. ठीक है? Then afterwards the next reaction, the fifth one. The fifth reaction it is एक etherification हो गया, अब एक काम करते हैं esterification कर लेते हैं ठीक है, ईस्टर भी बना लेते हैं। देखो हमने अब तक क्या क्या बना लिया, देखो सबसे पहले रिएक्शन में हमने बना लिया अल्कोहल बराबर है, दूसरे रिएक्शन में हमने बना लिया साइनाइड और आइसोसाइनाइड बाय यूजिंग KCN एंड AgCN, तीसरे रिएक्शन में हमने बना लिया प्राइमरी अमाइंस या फिर मिक्सचर ऑफ अमाइंस बाय यूजिंग अमोनिया ठीक है, देन नेक्स्ट रिएक्शन में अभी हमने बना लिया विलियमसन के रिएक्शन के हिसाब से ईथर्स बना लिया सिंपल ईथर एंड मिक्स्ड ईथर ठीक है, तो ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट है। अब ये इस्टरीफिकेशन है, अब इथरीफिकेशन में इथर बन रहा था तो इसमें क्या बने हैं ईस्टर बनेगा इस्टरीफिकेशन में, तो ईस्टर का फॉर्मूला जनरली क्या होता है RCOOR इस तरह से है ना, तो इसमें भी देखो ये यहां पर अल्किल ग्रुप दोनों सेम भी हो सकते हैं या फिर डिफरेंट भी हो सकते हैं ठीक है, वो हम लोग चेक करेंगे। पहले तो एक काम करते हैं इस्टरीफिकेशन के लिए हमें क्या चाहिए, एक तो मटेरियल हमारे पास में फिक्स है वो कौन रहेगा RX, और दूसरा जो है जनरली ईस्टर बनता कैसे है, अगर हमने सही में ईस्टर अगर हम बनाते हैं तो ईस्टर अभी मैंने जैसे बताया कि फिशर इस्टरीफिकेशन था है ना, तो फिशर इस्टरी ये इस्टरीफिकेशन अलग है, तो यहां पे क्या होगा देखो RCOOH है और यहां पे मैंने OHR- ले लिया मतलब ये अल्कोहल ले लिया और ये क्या ले लिया कार्बोक्सिलिक एसिड, इन दोनों में से मैं अगर वाटर निकाल देता हूं तो यहां पे क्या बनेगा RCOOR बनेगा ठीक है, मैंने विलियमसन इथरीफिकेशन में आपको इस्टरीफिकेशन वाली प्रोसेस बताया था ठीक है, सो दैट इज व्हाट एग्जैक्टली ये इस्टरीफिकेशन वाली प्रोसेस जो है ये कौन सी वाली प्रोसेस है, ये फिशर वाली प्रोसेस है ठीक है, तब फिशर इस्टरीफिकेशन में ईस्टर बनाते वक्त तो ईस्टर बनाते वक्त यहां पे एक को ले लिया एसिड, दूसरा को ले लिया अल्कोहल, यहां पे RX तो है ही नहीं है ना, तो ये प्रोसेस हम लोग नहीं यूज कर पाएंगे फॉर द इस्टरीफिकेशन इन हेलोअल्केन फ्रॉम द हेलोअल्केन, इसीलिए एक प्रोडक्ट तो हमारे पास में एक RX रहेगा, दूसरा जो रहेगा वो ईस्टर ग्रुप चाहिए, मतलब हमें एटलीस्ट ये वाला ग्रुप तो भी मिलना चाहिए तब जाके वो क्या बनेगा ईस्टर, सिर्फ RCO मिलने से कोई फायदा नहीं है ना, RCO मिलने से कोई फायदा नहीं है, हमारे पास क्या चाहिए RCOO इतना बड़ा ग्रुप चाहिए, तो RCOO हमें कहां मिल सकता है एसिड में मिल सकता है, तो ठीक है हम लोग एसिड यूज करके देखते हैं दैट इज ऑफ HO देन CO एंड दैट इज ऑफ R ठीक है, इसको मैंने इस तरह से लिख लिया, ये कौन है ये है कार्बोक्सिलिक एसिड और ये कौन है ये है अल्किल हैलाइड ठीक है, अब इनमें से अगर मैं सिंप्लीफाइड वे से यहां पे HX अगर निकाल लेता हूं तो ये क्या बनेगा दैट इज ऑफ लाइक दिस, ये देखो RCOOR ठीक है ना, उल्टा दिख रहा है नहीं RCOOR, तो ये क्या बनता है यहां पे ईस्टर बनता है ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम वही होगी फिर से ये OH बॉन्ड को ब्रेक करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा क्योंकि ये कोवेलेंट है तो पोलार भी है, लेकिन मोस्टली उसको ब्रेक करना RX के बस की बात नहीं है, तो इसीलिए हम क्या करते हैं उसको फिर से एक बार वही चीज करेंगे जैसे हमने अल्कोहल में से OH का बॉन्ड कैसे कन्वर्ट कर लिया था ONA में आयोनिक में, वैसे हम लोग इसमें भी क्या करेंगे इसको और थोड़ा सा रिएक्टिव बना देते हैं OH बॉन्ड को, तो OH बॉन्ड को और थोड़ा रिएक्टिव बनाएंगे तो इसका मतलब इसमें क्या करना होगा फिर से H को रिप्लेस करना होगा किसी मेटल से, तो बेसिकली होता यह है कि जब ये रिएक्शन होती है तो सबसे पहले क्या किया जाएगा RCOOH इसकी रिएक्शन की जाती है सिल्वर मेटल के साथ, वहां पे हमने सोडियम मेटल यूज किया था किसमें
विलियमसन ने। यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, सिल्वर मेटल यूज करेंगे। सिल्वर मेटल क्या करेगा, हाइड्रोजन को रिप्लेस करके क्या बनाएगा, RCOOAG बना देगा। ठीक है, तो ये जो बन रहा है यहाँ पे RCOOAG, ठीक है, या फिर ऐसे भी कर सकता है, जरूरी नहीं है, इस तरह से भी कर सकता है, RCOOOH अगर है और मैंने इसको समझो AgOH के साथ में ट्रीट कर लिया तो वो कौन है, बेस है, तो ये बेस है, ये कौन है, एसिड है, एसिड और बेस अगर है तो ये क्या बनाएगा, यहाँ पे साल्ट बनाएगा, बराबर, ठीक है। तो मैंने अगर एसिड और बेस की रिएक्शन कर ली तो यहाँ पे क्या बनेगा, साल्ट बनेगा। कौन सा साल्ट बनेगा, देखो RCOOAG और यहाँ पे क्या बनेगा, वाटर, ये H और ये OH, ये यहाँ पे क्या बनाएंगे, वाटर। वैसे भी वही रिएक्शन होती है, एसिड प्लस बेस गिव्स साल्ट प्लस वाटर, बराबर है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम लोग जाते हैं तो यहाँ पे जो बन रहा है ये बन रहा है साल्ट, और जब किसी मेटल का एसिड साल्ट बनता है, ठीक है, तो इसे जनरली कहा जाता है सिल्वर साल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। इसका मतलब ये हुआ, अब देखो यहाँ पे ऑक्सीजन और एजी इन दोनों में ये निगेटिव और ये क्या बनेगा, पॉजिटिव। क्यों बनेगा, एक मेटल है एक नॉन मेटल है, तो मेटल नॉन मेटल में बॉन्डिंग कौन सी होती है, आयोनिक वाली बॉन्डिंग होती है। जब आयोनिक बॉन्डिंग होगी तो नेचुरली उसे हम लोग आसानी से क्या कर सकते हैं, डिसोसिएट कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे OH इतनी ज्यादा, ये वीक एसिड होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड से आता है वीक एसिड, तो वीक एसिड होने के कारण ये H+ आसानी से नहीं दे पाता है, इसकी वजह से इसकी रिएक्टिविटी बढ़ाने के लिए हमें क्या करना होता है, उसे और आयोनिक बनाना होता है, जिसके लिए हम क्या करते हैं उसको उसके सिल्वर साल्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास में अब रॉ मटेरियल क्या बना, एक बना एसिड का सिल्वर साल्ट रिएक्टिव प्रोडक्ट, ठीक है ना, और उसको हम लोग रिएक्ट करेंगे किसके साथ, अल्किल हैलाइड के साथ में, ठीक है। तो ये सब ये रीजंस ध्यान में रखो, तब जाके वो रिएक्शन भी ध्यान में रहती है, ऐसे नहीं होगा कि डायरेक्ट एसिड के साथ में आप रिएक्ट कर लो तो हो जाएगा, नहीं, जरूरी नहीं है, ठीक है। सो हमारे पास में पहले कौन होगा, RCOOAG, दिस इज पॉजिटिव निगेटिव, इसको मैं लिख लेता हूं, व्हाट एग्जैक्टली इट इज, सिल्वर साल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। और इसकी रिएक्शन हम लोग किसके साथ करेंगे, हेलो अल्केन के साथ करेंगे, मतलब RX के साथ में करेंगे, ठीक है। ये देखो ये भी पोलर है, ये भी पोलर है, तो रिएक्टिविटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है ना, रिएक्टिविटी बढ़ जाती है, तो यहाँ पे क्या निकलेगा, AgX निकलेगा, और इस हिसाब से इसको अगर रिएक्शन में प्रोडक्ट में लिखते हैं तो ये क्या बनाएगा, RCOOR, देखो ये डेल नेगेटिव है और ये डेल पॉजिटिव है, तो AgX अगर निकल गया तो O नेगेटिव को कौन अटैच होगा, R पॉजिटिव अटैच होगा, तो RCOOR, और यहाँ पे क्या मिलेगा, AgX निकल जाएगा, ये क्या बन गया आपका, ईस्टर बन गया, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों R सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं, ठीक है। सो दैट इज अ प्रोसेस ऑफ ईस्टरिफिकेशन, तो ठीक है, इसके एक एग्जांपल हम लोग लेते हैं ताकि आपको नॉमेनक्लेचर भी समझ में आ जाए। फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास में सिल्वर साल्ट ऑफ कोई भी कार्बोक्सिलिक एसिड हम लोग ले लेते हैं, जैसे इथेनोइक एसिड है, ठीक है, तो इथेनोइक एसिड माने कितने कार्बन, दो कार्बन चाहिए, ठीक है, तो उसका फॉर्मूला क्या बनेगा, CH3COOH, ये क्या बन गया, इथेनोइक एसिड या एसिटिक एसिड भी बोलते हैं इसे, है ना, इसे हम लोग एसिटिक एसिड भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो एसिडिक एसिड में से मुझे क्या करना होगा, एच को कैसे रिप्लेस करना होगा, एजी से, तो ये क्या बन गया यहाँ पे, सिल्वर साल्ट ऑफ एसिडिक एसिड बन गया, सिल्वर साल्ट ऑफ एसिडिक एसिड। ये देखो ये थोड़ा थोड़ा ईस्टर की जैसा लगता है, RCOOR की तरह लगता है ना, तो इसे दूसरा नाम भी इस तरह से दिया जा सकता है, दैट इज कॉल्ड एज सिल्वर एसिटेट, देखो ATE आ गया है ना, सिल्वर एसिटेट भी हम लोग उसे बोल सकते हैं, फाइन। तो इस तरह से इसे हम लोग नाम दे सकते हैं, फाइन। उसके बाद में हमें इसकी रिएक्शन करनी होगी, सपोज CH3Br से, तो यहाँ पे जब हम लोग CH3Br से रिएक्शन करेंगे तो क्या होगा, AgBr निकल जाएगा, और यहाँ पे हमारे पास में प्रोडक्ट में क्या मिलेगा, देखो चेक करो स्ट्रक्चर, CH3COO CH3, और बाहर को निकलेगा फिर से AgBr, ठीक है। तो ये क्या बन गया आपका, ईस्टर बन गया, है ना। तो ये जो ईस्टर बना है, ये ईस्टर किसका बना है, ये इसका एसीटेट का बन गया। तो देखो इतना वाला पार्ट क्या था, ये वाला पार्ट क्या था, थोड़ा ध्यान दो, नॉमेनक्लेचर बहुत ही आसान है। इतना वाला जो पार्ट है, इतने वाले पार्ट को हम लोग क्या कह रहे थे, एसीटेट, क्योंकि ये तो सिल्वर है ना, ये सिल्वर है, और इतना वाला पार्ट जो है उसका नाम क्या बन गया फिर, एसीटेट। फिर से देखो इतना वाला जो पार्ट है, इतना वाला पार्ट CH3COO, ठीक है, तो इसे जनरली क्या कहेंगे हम लोग, एसीटेट ही कहेंगे।
अब ये एसिटेट पे यहाँ पे सिल्वर था तो हमने क्या लिख लिया, सिल्वर एसिटेट। यहाँ पे क्या है, मिथिल ग्रुप है, तो मिथिल ग्रुप है तो हम लोग उसका नाम लिख लेते हैं एस इट इज, दैट इज ऑफ मिथिल एसिटेट, ऐसे भी इसको नाम लिख सकते हैं। एक्चुअली दैट इज नॉट अ काइंड ऑफ नॉमेनक्लेचर, ऐसा नहीं है कि हम लोग इसे कंसिडर नहीं कर सकते। अब नाम देना है तो हम हमारी ट्रिक यूज कर लेंगे, लेकिन जनरली होता यह है कि ये जो सी एस थ्री ये सब्सटीट्यूएंट है, तो सब्सटीट्यूएंट का नाम क्या होगा, पहले आएगा और उसके बाद में किसका नाम आएगा, पैरेंट कंपाउंड। पैरेंट कंपाउंड एक्चुअली कौन था आपका, एसिड, एसिडिक एसिड। एसिडिक एसिड में से एच को कैसे रिप्लेस कर दिया सी एस थ्री से, सो दैट इज वाई इट इज कंसिडर्ड एज अ मिथाइल एसिडेट। लेकिन अगर ये नाम आपको पता है तो इसी नाम से आप प्रोडक्ट का नाम भी डिफाइन कर सकते हो। सिर्फ सिल्वर की जगह आपको क्या लिखना होगा, जो भी वहां पे अल्किल ग्रुप आएगा वो अल्किल ग्रुप का नाम लिख लो, वो आपका प्रोडक्ट का नाम बन जाता है, ठीक है ना। तो ये एक आसान तरीका होता है ध्यान में रखने के लिए ईस्टर के नॉमेनक्लेचर में। चलो ठीक है, तो ये बन गया एस्टरीफिकेशन वाली प्रोसेस, जहां पे हमने क्या यूज कर लिया, एसिड नहीं यूज किया, उसका क्या यूज कर लिया, सिल्वर साल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड यूज कर लिया। और वहां पे हमने अल्किल हैलाइड के साथ जब रिएक्शन करते हैं तो क्या बनता है, ईस्टर। ईस्टर में क्या हो सकता है, आर आर डिफरेंट हो सकते हैं, सेम भी हो सकते हैं, ठीक है। सो दिस इज अनदर रिएक्शन व्हाट वी कंसीडर एज अ ईस्टरीफिकेशन, जब आर एक्स की रिएक्शन हम लोग सिल्वर साल्ट ऑफ एसिड से करेंगे, मतलब आर सी ओ ओ ए जी के साथ में करेंगे, तो वो हमें ईस्टर बना के देगा, ठीक है। तो ये रिएक्शन है कुछ रिलेटेड विद अलवर के, और भी है, ठीक है। चलो उसके बाद में द नेक्स्ट रिएक्शन इट इज ऑफ, आई जस्ट फॉरगेट द काउंटिंग, द नेक्स्ट रिएक्शन इट इज ऑफ प्रिपरेशन ऑफ, प्रिपरेशन ऑफ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ठीक है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या होता है, वो तो हमें ग्यारहवीं में भी हमने बताया था, तो दैट इज जनरली हैविंग अ फॉर्मूला आर एम जी एस, ठीक है, अल्किल मैग्नीशियम हैलाइड। इसे क्या कहा जाता है, ऑर्गेनो मेटालिक कंपाउंड, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा है, दैट इज प्रिपरेशन ऑफ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, में ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मूला जनरली रिप्रेजेंट किया जाता है आर एम जी एस से, ठीक है। देखो उसमें आर एक्स तो आ गया है ना, आर एक्स से हम लोग अगर आर एम जी एक्स बनाते हैं तो सिर्फ हमें जरूरत किसकी पड़ेगी, मैग्नीशियम की। चलो ठीक है, ये बहुत ही आसान रिएक्शन है, इसे मैं यहाँ पे मैग्नीशियम मेटल के साथ में रिएक्ट करता हूं इन द प्रेजेंस ऑफ ड्राइथर, ड्राइथर के प्रेजेंस में, ठीक है। ड्राइथर का मतलब होता है जिसमें कोई भी मॉइस्चर कंटेंट ना हो, ऐसा इथर जिसमें मॉइस्चर कंटेंट वाटर मॉलिक्यूल का ट्रेस अमाउंट भी ना हो, दैट इज कंसिडर्ड एज अ ड्राइथर, ठीक है। ड्राई का मतलब होता है दैट इज फ्री फ्रॉम द वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है। तो ये जब ड्राइथर में हम लोग हेलो अल्केन जो आर एक्स और एमजी की रिएक्शन मतलब मैग्नीशियम मेटल की रिएक्शन करते हैं तो यहाँ पे क्या बनता है, आर एमजी एक्स बन जाता है, ठीक है। तो ये मेटल के साथ में रिएक्शन है ऐसे समझ लो, ठीक है। और कौन से मेटल के साथ में रिएक्शन है, प्योरली मैग्नीशियम मेटल के साथ में रिएक्शन है। चलो और एक रिएक्शन लेते हैं विच इज रिलेटेड विद मैग्नीशियम, सॉरी दैट इज ऑफ मेटल। तो दूसरी रिएक्शन हमारे पास में आती है वुड्स रिएक्शन। देखो जिस सिक्वेंस से मैं रिएक्शन लिख रहा हूँ उसी सिक्वेंस से ध्यान में अगर रखते हो तो वो आसान हो जाएगा, क्योंकि पहले हमने जब एक जनरलाइज रिएक्शंस ली थी उसमें हमने एक विलियमसन वाली ले ली, उसके बाद में एस्टरीफिकेशन जिसमें हमने सोडियम और सिल्वर मेटल यूज किया था किसी और के साथ में, ठीक है। यहाँ पे हम लोग प्योरली मेटल यूज कर रहे हैं, मैग्नीशियम को जो किसके लिए यूज होगा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के लिए यूज होगा। अब दूसरा मेटल यूज करके देखते हैं जो जनरली वुड्स रिएक्शन में, देखो ये हमने 11th में भी हाइड्रोकार्बन में पढ़ा है कि जब हमारे पास में हाइड्रोकार्बन मतलब हमारे पास में हायर अल्केन जब बनाते हो बनाना है तो हम वुड्स रिएक्शन का यूज करते हैं। क्या था वुड्स रिएक्शन, इफ यू रिमेम्बर आर एक्स व्हेन ट्रीटेड विद सोडियम मेटल इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कॉइल्स ऑफ एन एक्स निकल जाता है और यहाँ पे क्या होगा, आर आर बनेगा और यहाँ पे क्या होगा, कॉइल्स ऑफ एन एक्स बन जाएगा। तो ये क्या बन गया, यहाँ पे आर आर माने क्या बन गया, पूरा का पूरा हाइड्रोकार्बन विद सिंगल बॉन्ड माने कौन बन गया, अल्केन। वो भी देखो ओरिजिनल अल्किल हैलाइड में कितने आर थे, एक ही था, प्रोडक्ट में कितने आ गए, दो आ गए, तो ये क्या बन गया, हायर अल्केन बन गया, ठीक है। तो वुड्स रिएक्शन भी जनरली की जाती है इन द प्रेजेंस ऑफ ड्राइथर। फिर से एक बार समझ लो, हमें करना ये होगा कि आर एक्स जो है वो आर एक्स को हमें सोडियम मेटल के साथ ट्रीट करना होगा ताकि ये दोनों आर जो है वो एक दूसरे के साथ ज्वाइन होके हायर अल्केन बना रहे, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं दैट इज ऑफ हायर अल्केन, ये बना देगा हायर, मैंने लिख लिया नोट करने के लिए, लेकिन हम लोग अल्केन भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसका एक प्रिपरेशन में एक जनरली एक स्पेसिफिकेशन इस तरह से होता है,
ये जो रिएक्शन है ये रिएक्शन यूज किया जाता है, दैट इज यूज फॉर द प्रिपरेशन ऑफ, फॉर द प्रिपरेशन ऑफ, इसलिए यूज की जाती है सिमेट्रिकल अल्केन्स के लिए। सिमेट्रिकल अल्केन्स का मतलब होता है कि जहां पर अल्केन्स में कार्बन का जो नंबर होगा वो कैसा होगा, इवन, है ना, 2, 4, 6 इस तरह से अगर होता है तो जनरली उसे हम लोग सिमेट्रिकल अल्केन कह सकते हैं। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास में CH3Br है और इसकी रिएक्शन में सोडियम मेटल के साथ में करता हूं, ठीक है, CH3, तो यहां पर फिर से क्या होगा, ये Br जो होगा ये Br निकल जाएगा किसके साथ में, सोडियम के साथ में, और मिलने वाला प्रोडक्ट मुझे रहेगा CH3CH3। ठीक है, तो ये देखो ओरिजिनल अल्किल हैलाइड में कितने CH3 थे, एक ही था, और यहाँ पे जो मिला मुझे कितने हैं, दो है, तो ये कौन सा बन गया, ये बन गया इथेन, और इसका नंबर ऑफ कार्बन डबल हो गया, एक था तो ये दो हो गया, डबल हो गया, तो यहाँ पे क्या बन गया, हायर अल्किल, ये हायर अल्किल बनता है। ठीक है, दूसरा ये चीज होती है कि दैट इज It is used to prepare the unsymmetrical alkene। ठीक है, अगर समझो हम लोग unsymmetrical alkene बनाते हैं, alkene बनाते हैं, ठीक है, unsymmetrical alkene if prepared, ये अगर हम लोग prepared करते हैं, then उसमें क्या होगा, formation of mixture of products, मिलेंगे अल्केन ही लेकिन उसका क्या मिलेगा, मिक्सचर मिलेगा, कैसे मिलेगा, चलो ठीक है ये भी देख लेते हैं। देखो उस रिएक्शन में हम जनरली क्या कर रहे हैं, अल्किल हैलाइड का सोडियम के साथ में ट्रीटमेंट कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक ध्यान में रखो कि उस रिएक्शन जो होती है वो उस रिएक्शन जनरली कौन सा मैकेनिज्म फॉलो करेगी, फ्री रेडिकल, हो गया क्लियर, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म वो फॉलो करेगी, जब फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है तो क्या मिलता है, मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स मिलते हैं मोस्टली। ठीक है, तो देखो कैसे होगा कि अगर स्टेप वन हम लोग लिख लेते हैं तो स्टेप वन में क्या होगा, सबसे पहले ये जो सोडियम मेटल रहेगा ये वाला, है ना, ये जो सोडियम मेटल है ये सोडियम मेटल क्या करेगा, इट विल बी कन्वर्टेड इनटू द Na+, और ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ देगा। ठीक है, ये एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ देगा, अब ये जो इलेक्ट्रॉन को जब छोड़ेगा तो वहां पे सेकेंडली क्या होगा, देखो CH3Br जो है, तो CH3Br में जब जनरली होता ही है कि CH3Br में जब ये इलेक्ट्रॉन अटैक करेगा तो यहां पे क्या बनेगा, यहां पे बन जाएगा CH3 रेडिकल। ये चीज ध्यान में रखने लायक है, सोडियम मेटल की वजह से CH3 पॉजिटिव बनने के बजाय वहां पे क्या बन जाता है, CH3 क्या बनता है, रेडिकल। कैसे बनेगा, देखो ये बॉन्ड यहां पे शिफ्ट हो गया तो ये किस में चला गया, कंसिडर टू बी Br नेगेटिव, ये दोनों इलेक्ट्रॉन किसके पास चले गए, Br के पास में चले गए, तो CH3 क्या बना, पॉजिटिव चार्ज बन गया। ठीक है, तो ये CH3 पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, इलेक्ट्रॉन को अगर वो अपनी तरफ खींचेगा तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बन जाएगा। ठीक है, तो ये क्या बन गया, यहाँ पे ये बन गया यहाँ पे रेडिकल, टेक केयर ऑफ दिस वन, ये रेडिकल बनाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हम लोग उर्स रिएक्शन लिखेंगे तो उर्स रिएक्शन लिखते वक्त जो भी हमारे पास में अल्किल हैलाइड होगा, मतलब CH3Br है, तो ये CH3Br में से CH3 का यहाँ पे क्या बनाएगा, CH3 रेडिकल, और वो कौन बनाएगा, ये सोडियम मेटल बनाएगा, तो सोडियम मेटल CH3 का क्या बनाएगा, CH3 रेडिकल बनाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मेरे पास में दो है CH3Br, मेरे पास में दो है तो दो सोडियम मेटल भी है, दैट्स ओके फाइन, तो ये दोनों सोडियम मेटल या फिर सोडियम मेटल CH3 का CH3 रेडिकल बनाया, इस CH3 का भी क्या बना लिया उसने, CH3 रेडिकल बना लिया, तो ये CH3 रेडिकल, ओके, और ये CH3 रेडिकल दोनों ज्वाइन होने के बाद में क्या बनाएंगे, CH3 CH3। इस बात को अगर आप ध्यान में रखते हो तो आपको आसानी से प्रोडक्ट्स लिख सकते हो, क्या हो गया, जब भी हमारे पास में कोई अल्किल हैलाइड होगा उस अल्किल हैलाइड में जो अल्किल ग्रुप होगा वो रेडिकल बनाएगा और वो दूसरे अल्किल ग्रुप के रेडिकल के साथ में क्या करेगा, रिएक्ट होगा। ठीक है, चलो ठीक है, देखो कैसे, फिर से एक बार, ये क्या है CH3Br, ठीक है, इसको मैंने किसके साथ ट्रीट कर दिया, सोडियम मेटल के साथ में, मेरे पास में कितने हैं, दो। ठीक है, अब इसी को मैं अगर एक्सप्लेन करता हूं इन द प्रेजेंस ऑफ ड्राई ईथर
तो मैंने अभी बताया विद द मैकेनिज्म, ये सोडियम मेटल इसका क्या बनाएगा, CH3 रेडिकल, इसका भी क्या बना देगा, CH3 रेडिकल। Br का रेडिकल नहीं बनता है, मैकेनिज्म में देखा है हमने, फिर से एक बार देखो, चेक करो, दैट इज ऑफ Na है, ये क्या बना रहा है, Na पॉजिटिव प्लस इलेक्ट्रॉन बना रहा है, बराबर है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो ये कौन है, CH3Br, इसका ब्रेकिंग होता है तो यहाँ पे क्या बनेगा, CH3 पॉजिटिव, और दूसरा क्या बनेगा, Br निगेटिव, और तीसरे स्टेप में CH3 पॉजिटिव क्या गेन करेगा, इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है, सोडियम मेटल उसको क्या प्रोवाइड कर रहा है, इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड कर रहा है, तो ये CH3 पॉजिटिव और इलेक्ट्रॉन ये बनाएगा, यहाँ पे क्या बनाएगा, रेडिकल बना देगा, तो ये बन गया इसका रेडिकल, ठीक है। और यहाँ पे बना हुआ Na पॉजिटिव और Br निगेटिव, ये दोनों मिला के क्या बनाएंगे, NaBr बना देंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका CH3 रेडिकल और इसका CH3 रेडिकल मिला के ये बनाएगा इथेन, ठीक है। अब हम अनसिमेट्रिकल की बात कर रहे थे, तो अनसिमेट्रिकल में चेक करते हैं, देखो अनसिमेट्रिकल में क्या होगा, इसी रिएक्शन को मैं अगर अनसिमेट्रिकल के लिए लिखता हूं, तो देखो अगर मेरे पास एक तरफ CH3Br है, ओके, ट्वाइस ऑफ Na, प्लस दूसरी तरफ मेरे पास C2H5Br है, तो अभी मैंने जैसे बताया कि अगर मैं इसकी रिएक्शन करता हूं, तो यहाँ पे इसका क्या बन रहा है, CH3 रेडिकल, इसका भी क्या बन रहा है, C2H5 रेडिकल, है ना। तो ये दोनों रेडिकल एक दूसरे के साथ में रिएक्ट होने के बाद में क्या बनाएंगे, एक प्रोडक्ट बनाएंगे CH3C2H5, दूसरा प्रोडक्ट क्या होगा, ये रेडिकल उसके ही दूसरे रेडिकल के साथ रिएक्ट होगा, तो दूसरा क्या बनेगा, CH3CH3, और तीसरा प्रोडक्ट क्या बनेगा, ये रेडिकल उसके ही दूसरे रेडिकल के साथ रिएक्ट होकर क्या बनाएगा, C2H5C2H5। तो ये किसकी वजह से हो गया, जहां पर हम लोग प्रिपरेशन में कौन ला रहे, अनसिमेट्रिकल अल्केन जब बनाते हैं, तो वी आर गेटिंग व्हाट, अ मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स। समझ में आ गया, सो इस बात को ध्यान में रखो, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में जब कन्वर्शंस आएंगे, तो आपके पास में अल्किल हैलाइड्स कौन है, दोनों सेम है या डिफरेंट है, दोनों सेम है तो एक ही प्रोडक्ट मिलेगा, और दोनों डिफरेंट है तो आपको कितने प्रोडक्ट मिलेंगे, 3 प्रोडक्ट मिल जाएंगे। इसको आप एक बार लिख के देखो, ध्यान में ये रखना है कि हमेशा अल्किल हैलाइड में से अल्किल ग्रुप सोडियम की वजह से काय में कन्वर्ट होता है, रेडिकल, और एक बार रेडिकल में कन्वर्ट हो गया तो इसका मतलब उसके ऑल पॉसिबल कॉम्बिनेशन पॉसिबल होते हैं, जहां पर क्या होगा कि दोनों रेडिकल एक दूसरे के साथ में कंबाइन हो सकते हैं, ठीक है। दोनों सेम है तो एक ही प्रोडक्ट मिलेगा, उसको आप कितनी बार भी ज्वाइन करो तो एक ही प्रोडक्ट मिलेगा, लेकिन डिफरेंट अगर है तो उसमें 3 टाइप के कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, ठीक है। सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन, दैट इज ऑफ पूर्स रिएक्शन, ठीक है। उसके बाद में और एक रिएक्शन है, जहां पर हमने 11th में भी उसको सीखा था, अब फिर से एक बार ट्राई करते हैं, दैट इज द नेम एज अ व्हाट, फ्रैंकलैंड्स रिएक्शन, फ्रैंकलैंड्स रिएक्शन। फ्रैंकलैंड्स रिएक्शन में क्या होगा, वी जस्ट हैव टू रिप्लेस, क्या रिप्लेस करना होगा, देखो वी जनरली हैव टू रिप्लेस, जैसे हमने Rx प्लस ट्वाइस ऑफ Na प्लस XR लिखा है, तो यहाँ पे हमारे पास में क्या मिल गया, RR मिल गया और टॉइस ऑफ क्या मिल गया, NaX मिल गया। ये वाली रिएक्शन कौन सी है, ये वाली रिएक्शन है Wurtz रिएक्शन। तो फ्रैंकलैंड रिएक्शन क्या है फिर, तो फ्रैंकलैंड रिएक्शन में सिर्फ इतना करना होगा, RX को हमें जिंक से रिप्लेस करना होगा, बस इतना ही है। अब जिंक वैसे भी डाई पॉजिटिव होता है, तो ये बन गया डेल निगेटिव, ये बन गया डेल निगेटिव, ये बन गया डेल 2+, या फिर 2+ होता ही है उसमें, तो ये 2+, तो ये क्या कर देगा, यहाँ पे जिंक ZnX2 बनाएगा, सो दैट इज ऑफ RR प्लस क्या बनेगा, ZnX2। ये देखो फिर से क्या बन गया, हाइड्रोजन बन गया। तो जब हम लोग सोडियम मेटल लेते हैं तो रिएक्शन क्या बनी, Wurtz रिएक्शन, जब हम जिंक मेटल लेते हैं तो रिएक्शन क्या बनी, फ्रैंकलैंड रिएक्शन बन गई, है ना। तो सिर्फ मेटल का डिफरेंस आ रहा है, जिंक मेटल और दी सोडियम मेटल। मैग्नीशियम मेटल का कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैग्नीशियम मेटल इट इज टोटली डिफरेंट, विच फॉर्म्स द ग्रीन नाइट्रेट, लेकिन इन दोनों में जो रिएक्शन हो रही है वो हायर अल्केन बनाने की है, जहां पर सोडियम मेटल यूज होगा वो Wurtz रिएक्शन होगी, जिंक मेटल जहां पर यूज होगा वो फ्रैंकलैंड रिएक्शन होगी। इज इट ओके, इज इट ओके, ठीक है, फाइन। चलो तो ये और एक रिएक्शन यहाँ पर होती है, और एक रिएक्शन में अभी आपको बता देता हूँ, वो हमें हेलो अरिंस में भी देखनी है, लेकिन फिलहाल अभी बता देता हूँ। जैसे कि Wurtz रिएक्शन मैंने बताई आपको, है ना, तो Wurtz रिएक्शन में क्या था, Wurtz रिएक्शन में हमने रिजल्ट चेक करो, ट्वाइस ऑफ Rx प्लस ट्वाइस ऑफ Na कन्वर्टेड इनटू द RR प्लस ट्वाइस ऑफ NX, इस तरह से भी दिया, ठीक है।
अब ये जो है ये कौन है, अल्किल हैलाइड्स है, ये देखो कंपोजिशन में। अब अगर मैं इसको हेडिंग में लिखता हूं उर्स फिटिंग रिएक्शन, देखो मैंने हेडिंग चेंज कर दिया, सिर्फ उर्स रिएक्शन है तो अल्किल हैलाइड सोडियम मेटल के साथ में होगा, लेकिन उर्स फिटिंग रिएक्शन है तो यहां पे क्या होगा, देखो आर एक्स प्लस चॉइस ऑफ एन ए प्लस एक्स ए आर, ये देखो मैंने ये बदल दिया। AR का मतलब क्या होता है, एरोमेटिक हैलाइड, ठीक है, जैसे बेंजीन के साथ में कोई हैलाइड है, तो यहाँ पे एक जो रहेगा वो कौन सा रहेगा, अल्किल ग्रुप वाला रहेगा, ठीक है, ये अल्किल ग्रुप मतलब एलिफेटिक ग्रुप रहेगा, और ये वाला ग्रुप कौन सा है, अरिल है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन अगर लेते हो तो प्रोसेस को क्या बोलेंगे, उर्स फिटिंग, बोले वाला वही है, फिर से क्या होगा आर ए आर बनेगा और ट्वाइस ऑफ एन एक्स, ठीक है, आर ए आर और ट्वाइस ऑफ, चलो एक एग्जाम्पल इसका लिख लेते हैं, सी एच थ्री बी आर सपोज ले लिया मैंने और ट्वाइस ऑफ एन ए के साथ में यहाँ पे जब मैंने प्रोसेस करनी थी तो यहाँ पे मैंने लिख लिया सपोज ये बेंजीन है, ठीक है, तो ये बन गया ब्रोमो बेंजीन, तो ये एरोमेटिक है ये एलिफेटिक है, इसको मैं अगर ज्वाइन कर लेता हूँ तो वो इस तरह से दिखेगा, देखो ये कंपाउंड हमें पता है, हमने एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में लिखा था, ये सी एस थ्री है, इसका नाम क्या लिखते हैं हम लोग, बेंजोन इज एज अ टोलीन, है ना, ये टोलीन बन जाए और टोलीन और उसके बाद में ये बनेगा यहाँ पे ट्वाइस ऑफ एन बी आर, ठीक है। तो जब दोनों के दोनों अल्किल ग्रुप रहेंगे सोडियम मेटल के साथ में रिएक्ट करेंगे, ये रिएक्शन अगर है तो उसे कहा जाएगा उर्स रिएक्शन, और वही उसी चीज में एक अल्किल हैलाइड है और दूसरा अरिल हैलाइड है, ठीक है ना, ये अरिल हैलाइड लिया हमने यहाँ पे, तो ये अरिल हैलाइड अगर लेता हूं तो वो रिएक्शन को क्या कहा जाता है, उर्स फिटिंग रिएक्शन, ठीक है, तो ये और एक रिएक्शन है रिलेटेड विद द अल्किल हैलाइड्स। तो ये सभी चीजें जो हमने अभी देखी है, दिस ऑल जनरली मोस्टली, जैसे कि पहले रिएक्शन थी दैट इज ऑफ अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस, दूसरी साइनाइड आइसोसाइनाइड वाली रिएक्शन थी, तीसरी कौन सी थी, अमोनोलिसिस वाली रिएक्शन थी, देन आफ्टरवर्ड्स व्हाट वी आर हैविंग सोडियम अल्कोक्साइड वाली रिएक्शन है, उसके बाद में हिस्टोरिक रिएक्शन, ये मोस्टली जो रिएक्शन हमने देखी है दिस ऑल जनरली कंसिडर्ड एज अ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है, तो दैट इज व्हाट वी आर हैविंग अ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, ठीक है, तो इसे जनरली कहा जाता है ऐसा रिएक्शन, ओके, ठीक है, सो दिस ऑल आर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो इसमें मैंने बताया था कि ये जनरली अल्किल हैलाइड जो होते हैं वो दो टाइप के रिएक्शन बनाते हैं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन और दूसरी